नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इंडियन टेक गुरुकुल में। दोस्तों आज आपके लिए मैं एक मिनी कीबोर्ड लेकर आया हूं। इससे पहले मैंने ऑलरेडी 2 कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग कर चुका हूं, जो कि आप चैनल पर वीडियो देख सकते हैं। उसके अंदर भी आपको टच पैड वगैरह देखने को मिल जाता था, एक लैपटॉप की तरह था। तो आज ये मैं मिनी कीबोर्ड लेकर आया हूँ कि देखते हैं ये कैसे काम करता है टैबलेट के साथ, और ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और ये आपके लिए मैं गिव अवे भी करने वाला हूँ, तो उसमें भी पार्टिसिपेट करना ना भूलें। उसके लिए वीडियो देखते रहिएगा और फिर मैं बताऊँगा कि आपको क्या करना होगा गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं, आपको इस टाइप से ये बॉक्स देखने को मिल जाता है। मैंने इसको ओपन करके देख लिया था और यूज़ भी किया है, ताकि मैं आपको अच्छे से बता सकूँ कि इसकी आपको क्या ड्रॉबैक्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। तो इस टाइप से आपको बॉक्स देखने को मिल जाता है। बॉक्स पे यहाँ पर 2000 रुपीज़ MRP लिखी हुई है, लेकिन उतनी ज़्यादा है नहीं इसकी MRP। अभी मैं आपको ओरिजिनल MRP बताऊँगा लास्ट में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो पीसी कंसोल्स वगैरह हैं और आपके जो स्मार्टफोन्स हैं, स्मार्ट टीवी वगैरह हैं, एंड्रॉयड टीवी वगैरह, इन सब के साथ कंफर्टेबल है। इन सब के साथ आप आराम से यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास जो भी चीज़ें हैं उनके साथ आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं। अब देखते हैं कि इसके अंदर आपको क्या क्या चीज़ें हैं। तो ये तो मैंने इसमें ऑलरेडी निकाल लिया था। ये आपको इस टाइप से एक कीबोर्ड देखने को मिल जाता है। यहाँ से इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। अभी कीबोर्ड को साइड में रखते हैं। एक चीज़ और आपको देखने को मिलती है, 2 चीज़ बेसिकली देखने को मिल जाती हैं। एक ही आपको छोटा सा, क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है इसकी, लेकिन आपको इस टाइप से माइक्रो USB केबल देखने को मिल जाता है। आप अलग से भी अपना जो चार्जर है उसको भी यूज़ कर सकते हैं इसको चार्ज करने के लिए। यहाँ पर एक 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का वायरलेस डोंगल देखने को मिल जाता है, जो कि आप अपनी टैबलेट, PC या फिर स्मार्ट टीवी वगैरह में कनेक्ट करेंगे। ये एक वाईफाई डोंगल है जिसके थ्रू ये कनेक्ट होगा। ये जो कीबोर्ड है आपका, जो है जो भी आपके पास PC वगैरह है उससे कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ से हम इसको ओपन करके देखते हैं, इसके अंदर देखते हैं क्या देखने को मिलता है। तो इस टाइप से आपको एक बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि मेरे को जो नोकिया के पुराने फ़ोन्स आते थे उसकी याद दिला रही है। काफ़ी कॉम्पैक्ट सी आपको ये इस टाइप से बैटरी देखने को मिल जाती है, और ये रिमूव भी हो जाती है। देखते हैं दोस्तों ये कितने 1000 mAh की है। तो ये 1020 mAh की आपको देखने को मिल जाती है। 3.7 वोल्ट के ऊपर एक नॉर्मल सी बैटरी आपको देखने को मिल जाती है। 1000 mAh की मेरे हिसाब से इसके लिए काफ़ी होगी। तो काफ़ी बढ़िया बात है, इसमें आपको बैटरी देखने को मिलती है, कोई सेल्स वगैरह देखने को नहीं मिलती, और रिचार्जेबल बैटरी, आराम से आप इसको चार्ज वगैरह भी कर सकते हैं। इस टाइप से हम कंपार्टमेंट को बंद कर देते हैं। यहाँ पर आपको कुछ टेक्सचर दिखाई देगा जो कि थोड़ा खुरदरा सा है, और ये आपको ग्रिप वगैरह बनाने के लिए काफ़ी हेल्प करेगा। यहाँ पर आपको ऑन ऑफ का बटन देखने को मिल जाएगा। साथ में यहाँ पर आपको USB देखने को मिल जाएगा, माइक्रो USB पोर्ट, जिसके थ्रू आप इसको चार्ज वगैरह भी कर सकते हैं जब भी इसकी बैटरी वगैरह लो हो जाए। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कितने ज़्यादा चलता है। और यहाँ पर आपको फ्रंट पे इस टाइप से एक मिनी कीबोर्ड देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों हम इसको एक बार ऑन करते हैं, और इसको मैं अभी आपको टैबलेट के साथ कनेक्ट करके भी दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले ये आगे हैं हम लोग अपनी टैबलेट पर। अब हम इसको कनेक्ट करके देखते हैं किस टाइप से कनेक्ट होता है। तो ये रहा मेरा जो माइक्रो USB अडेप्टर है, और यहाँ से मैं इसको कनेक्ट करता हूँ। बेसिकली OTG है जिसके थ्रू मैं इसको कनेक्ट करूँगा अपनी टैबलेट में। इसको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी USB नॉर्मल पोर्ट है। तो यहाँ से हम इसको कनेक्ट कर देते हैं, और ये यहाँ पर हमारा कनेक्ट हो गया। अब हम इसको ऑन कर लेते हैं। यहाँ से ऑलरेडी ऑन कर लिया था हमने। तो अब मैं इसको यूज़ करके देखता हूँ। एक बार स्विच कर लेते हैं और एक देखते हैं कि ये ऑन हुआ या नहीं हुआ। तो एक बार इसको पावर ऑफ और पावर ऑन, और इस टाइप से देखते हैं। हाँ तो दोस्तों ये काम करने लगा है, बेसिकली कनेक्ट हो गया है। इस टाइप से कनेक्ट हो गया है। यहाँ पर आपको टच पैड भी देखने को मिल जाता है। छोटा सा टच पैड है यार, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये। आपको इस टाइप से वर्क कर रहा है काफ़ी नॉर्मली, और इसमें मेरे को कोई लैग शटर्स वगैरह देखने को नहीं मिल रहे हैं। प्रॉपर्ली कनेक्ट हो गया। अगर आप इसको 2 स्वाइप करते हैं, यानी कि 2 फिंगर से स्वाइप करते हैं, तो ये स्क्रोलिंग की तरह वर्क करता है। इस टाइप से आपको देखने को मिल जाता है। तो ये भी काफ़ी बढ़िया चीज़ है। टैबलेट ने ऑटोमेटिकली डेस्कटॉप मोड को अडॉप्ट कर लिया है, ये भी काफ़ी सही है। और बाकी इसमें 3 फिंगर स्वाइप के भी अलग अलग डिफरेंट ऑप्शंस आपको कस्टमाइज़ करने को देखने को मिल जाते हैं इसमें। साथ में यहाँ से आप देखिए वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हैं। यहाँ से आप इसको वॉल्यूम को पूरी तरह से ऑफ कर सकते हैं, तो ये काफ़ी बढ़िया है। यहाँ से ईमेल खोल सकते हैं, जो भी आपके उसमें ईमेल चल रहा होगा। और यहाँ से आप डायरेक्ट, फॉर एग्जांपल आपने कोई ऐप ओपन करी हुई है, मैंने यहाँ से गूगल ओपन किया हुआ है। तो यहाँ से अगर मैं इसको प्रेस करूँगा होम के बटन पर, यहाँ पर, तो मैं होम पर पहुँच जाऊँगा। तो ये भी इस टाइप से आपको शॉर्टकट देखने को मिल जाता है। यहाँ से मैं इंटरनेट क्रोम ब्राउज़र ओपन कर सकता हूँ। ये देखिए क्रोम ब्राउज़र काफ़ी सिंपली सा ऑन हो गया है। यहाँ से फिर से होम के बटन पर मैं क्लिक करूँगा तो वापस होम चला जाऊँगा, और यहाँ से सर्च का बटन वगैरह भी काम करता है। तो इस टाइप से काफ़ी सारे इसमें आपको कस्टमाइज फीचर्स देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर, जिससे आप काफ़ी चीज़ें काफ़ी ईजिली परफॉर्म कर सकते हैं। यहाँ से ओके वगैरह का बटन आपको देखने को मिल जाता है। ऐसे ही दोस्तों यहाँ पर आपको पूरा QWERTY कीबोर्ड, जो आपको कीपैड है वो देखने को मिल जाता है। और ये सिलिकॉन का बेसिकली बना हुआ है इसके जो पैड्स हैं, और काफ़ी टेक्टाइल बटन्स आपको देखने को मिल जाते हैं। बटन्स ओवरऑल मैं बोलूँगा काफ़ी बढ़िया इसमें मेरे को देखने को मिल रहे हैं।
तो इस टाइप से आपको एक कीबोर्ड देखने को मिल जाता है। अब सबसे इसमें आपको इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। अगर हम F1 को और इसको जो F2 है इसको दोनों के साथ प्रेस करके रखते हैं तो ये देखिए दोस्तों, इस टाइप से ये आपको लाइट देखने को मिल जाती है। आपको पहले F1 को प्रेस करना पड़ता है, फिर F2 को प्रेस करना पड़ता है। मैं एक बार आपको लाइट ऑफ करके दिखाता हूँ। दोस्तों देखिए कितना कूल लग रहा है ये। दोस्तों मेरे को तो काफ़ी बढ़िया पसंद आया ये प्रोडक्ट। आई होप आपको लोगों को भी पसंद आया होगा। यहाँ से हम लाइट चेंज करके देखते हैं तो देखिए ये 8GB लाइट इसमें आपको देखने को मिल जाती है और ये यार ये काफ़ी कूल लगती है, ब्लू कलर में आपको काफ़ी कूल लगती है। और इस टाइप से इसमें रैंडम जो ये चेंज भी होती रहती है, अगर आप इसको यूज़ करें कंटिन्यूसली तो ये चेंज भी होती रहेगी अगर आप इसको रैंडम मोड पे लगा देंगे और अपने हिसाब से आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। तो उससे गेमिंग जैसा मेरे को लग रहा है, जैसे गेमिंग आपको कंसोल वगैरह होते हैं उनमें बढ़िया सी लाइटिंग देखने को मिल जाती है, वैसे इस कीबोर्ड में आपको लाइट देखने को मिल जाती है। इसको आप पर्टिकुलरली ऑफ भी करके रख सकते हैं और चाहे तो आप इसको ऑन करके भी रख सकते हैं अपने हिसाब से। अगर आपको बैटरी वगैरह सेव करनी है तो आप इसको ऑफ वगैरह करके रख सकते हैं। लेकिन यार ऑन करने पर काफ़ी कूल दिख रही है और अंधेरे में काफ़ी बढ़िया आपको ये देखने को मिल रही है। तो इस टाइप से आपको 8GB जो लाइटिंग देखने को मिल जाती है। तो ये मैं आपको दिखाना चाह रहा था, आई होप आपको पसंद आई होगी। आपको इसकी बैटरी लाइफ के बारे में बताना चाहूँगा। बैटरी इसकी आपको ऑलमोस्ट 8 से 9 घंटे चल जाती है नॉर्मल यूजेज में। तो बैटरी इसकी काफ़ी बढ़िया लगी मेरे को और उसके बाद आप चार्जिंग वगैरह कर सकते हैं। वैसे इसमें आपको ऑटो स्लीप फीचर भी देखने को मिल जाता है, जिससे होता क्या है कि फॉर एग्जाम्पल आप इसको यूज़ नहीं कर रहे तो ये ऑटोमेटिकली स्लीप फीचर पर चला जाता है, जिससे आपकी बैटरी वगैरह सेव होती है। तो उस केस में 12-12 घंटे भी चल जाती है। तो बैटरी लाइफ इसकी ऑलमोस्ट मैं कहूँगा काफ़ी बढ़िया है। 6-7 घंटे तो आपको नॉर्मली देखने को मिल जाएगी अगर आप कंटिन्यूसली इसको यूज़ करेंगे। और अगर आप इसको मतलब नॉर्मली यूज़ कर रहे हैं तो ये आराम से 12-13 घंटे भी चल सकती है। मतलब आप 1 घंटा ही आपने यूज़ किया, आधा घंटा यूज़ किया, इस टाइप से आप समझ रहे होंगे जिस टाइप से आप अपना फ़ोन यूज़ करते हैं। तो बैटरी इसकी काफ़ी बढ़िया है। तो बैटरी के मामले में मैं बोलूँगा काफ़ी सही काम किया है टाइगोड ने, जो इस कंपनी का ये है। तो इस टाइप से आपको ये देखने को मिल जाता है। इसकी प्राइस की बात करें तो दोस्तों ये आपको 599 का देखने को मिल जाता है, यानी कि आपको 600 रुपये की प्राइस ऑलमोस्ट देखने को मिल जाती है इसकी, जहाँ आप इसको अमेजोन से खरीद सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं अगर आपको ये प्रोडक्ट पसंद आया तो। आई होप आपको पसंद आएगा। मेरे को तो यार दोस्तों काफ़ी सही प्रोडक्ट लगा इसकी प्राइस के अनुसार, देखने में भी काफ़ी कूल है और आपको ओवरऑल एक बढ़िया प्रोडक्ट मैं कहूँगा देखने को मिल जाता है। तो इस टाइप से ये आपको कीबोर्ड देखने को मिल जाता है। अब आपको अगर ये चाहिए कीबोर्ड, ऑलरेडी मेरे पास तो 2-3 पड़े हुए हैं तो मैं इसका गिव अवे भी कर रहा हूँ, तो आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं गिव अवे में। 2 सिंपल स्टेप्स आपको करने हैं जो कि मैं हर गिव अवे में आपको बताता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करना है और साथ में आपको एक कमेंट करना है, और एक से ज़्यादा कमेंट नहीं करने बनना तो आप स्पैम में चले जाएंगे, यानी कि आप गिव अवे से आउट हो जाएंगे। तो आपको एक कमेंट करना है खाली, इसके बारे में आपको क्यों चाहिए, आपको कैसा अच्छा लगा, क्या इसका कुछ भी जो फीचर आपको पसंद आया हो, इस टाइप से आप कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यही आपको 2 काम करने हैं और आप गिव अवे में एंटर हो जाएंगे। ये जो प्रोडक्ट है पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए।